क्या आप जानते हैं ब्रह्मांड की सबसे ठंडी जगह कौन सी है? ना प्लूटो ना अंटार्कटिका। यह है बूमरैंग नेबुला, जो पृथ्वी से 5000 लाइट ईयर दूर है। यहाँ तापमान है सिर्फ 1 केल्विन यानी -272 डिग्री सेल्सियस। एब्सोल्यूट जीरो से बस थोड़ा ऊपर। ऐसा क्यों? क्योंकि यह मरता हुआ तारा गैस को 6 लाख किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से बाहर फेंक रहा है, जिससे चारों तरफ की हवा जमसी जाती है। यह नेबुला तो खुद ब्रह्मांड से भी ठंडा है।